आज हम बनाएंगे हैंडमेड रिंग, जिसके लेंगे वाइट कलर का स्टोन, जिसको भी 7000 से ग्लू कर देंगे। इसके बाद लेंगे ग्रीन कलर की राइस्टोन चैन, इसको भी चारों तरफ से अटैच कर देंगे। उसके बाद इसको पूरा होने के बाद इसको कट कर देंगे। कट करने के बाद रिंग बेस है उस पर इसको अटैच कर देंगे। रिंग बेस वायर से बनाया गया है, बहुत इजीली बन जाएगा। इसको इस पर अटैच करेंगे। सेकंड पार्ट पे उसके गोल्डन कलर का बीट लगा देंगे और ये रेडी हो गई रिंग। इसके साथ मैंने 2 रिंग और बनाई थी, एक तो वाइट और दूसरी है पिंक। आप ज़रूर बताना आपको कौन सी पसंद आई। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय बाय। थैंक यू।